हे गाइस, आज की वीडियो में बताऊंगा कि कैसे अपनी जो फायरबोल्ट फोनिक्स स्मार्ट वॉच है या फिर और कोई भी स्मार्ट वॉच है जो कि फायरबोल्ट की, अगर आप उसको साइलेंट करना चाहते हैं अपनी स्मार्ट वॉच को, तो कैसे साइलेंट किया जाए। बहुत सारे यूज़र इसकी प्रॉब्लम फेस करें क्योंकि साउंड बहुत ही ज़्यादा सुनाई देती है। आज की वीडियो में इसका सोल्यूशन आपके साथ शेयर करूँगा। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले तो हमें क्या करना पड़ेगा, तो हमें अपने यहाँ पे ब्लूटूथ वाली सेटिंग है उस पर आ जाना है। तो यहाँ से मैं अपने ब्लूटूथ की सेटिंग पे आ जाता हूँ। यहाँ पर ब्लूटूथ देख सकते हो मैंने फायरबोल्ट वॉच के साथ कनेक्ट किया है। तो यहाँ पे इस पर जैसे मैं क्लिक करता हूँ, क्लिक करने के बाद यहाँ पे मल्टीपल टाइप्स के ऑप्शन हमें शो हो जाएंगे। तो इस पर मैं कनेक्ट और डिसकनेक्ट कर सकता हूँ, पर हमें इसमें कुछ सेटिंग करनी पड़ेगी जिससे हमारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो हमें क्या करना पड़ेगा मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे इस पर टैप कर देना है फायरबोल्ट पे जो कनेक्टेड है ऑलरेडी। फ़ोन कॉल्स, मीडिया, ऑडियो, कॉन्टैक्ट, रिंगिंग, ये सब ऑप्शन यहाँ पे हमें डिफरेंट टाइप्स के शो हो रहे हैं। तो यहाँ पे हमें क्या करना पड़ेगा, अगर आप चाहते हैं कि आपने जो आवाज़ है उसकी प्रॉब्लम को सॉल्व करना चाहते हैं, साइलेंट करना चाहते हैं, अगर साउंड नहीं आ रही है तो एक बार इनको ऑफ़ करना है, फिर ऑन करना है इन फीचर को, फ़ोन कॉल्स, मीडिया, ऑडियो, कॉन्टैक्ट शेयरिंग। और अगर आप परमानेंटली साइलेंट करना चाहते हैं तो ये फ़ोन कॉल्स, कॉन्टैक्ट शेयरिंग, मीडिया, ऑडियो, तो इन सारी परमिशन को हमें क्या करना है, वन बाय वन यहाँ से डिसेबल करना है। डिसेबल करने के बाद एक और इम्पोर्टेंट फ़ीचर भी करना है। तो यहाँ पे एब्सोल्यूट वॉल्यूम का फ़ीचर दिख रहा है, इसको भी टर्न ऑफ कर दीजिएगा। तो इस यहाँ से मैं टर्न ऑफ कर देता हूँ सभी सेटिंग को। इन सेटिंग को टर्न ऑफ करने से हमारी जो परमिशन है साउंड की, वो मतलब डिनाई कर देंगे हम अपने वॉच में। और उसके बाद हमें क्या करना पड़ेगा, अगर आप साउंड को फिक्स करना चाहते हैं तो इनको ऑन कर दीजिएगा, अगर साइलेंट करना चाहते हैं तो इनको ऑफ ही रहने दीजिएगा। एक बार डिवाइस को रीस्टार्ट कीजिएगा और फिर कनेक्ट कीजिएगा। आपकी जो सारी प्रॉब्लम आ रही थी आपकी जो स्मार्ट वॉच में, वो बिल्कुल सॉल्व हो जाएगी। तो वीडियो को लाइक करें और ज़ीरो टू इन्फिनिटी चैनल को सब्सक्राइब करें।